हैं। हॉस्पिटल में जो पिक्चर दिखाते हैं, जो तस्वीर दिखाते हैं, जिस वेंटिलेटर की बात करते हैं, एक्चुअली वो मौत के व्यापार का सामान है। और उसका जो सक्सेस रेट अगर मैं बताऊं तो सक्सेस रेट है, उसका फेलियर रेट रादर, दैट इज कॉल्ड 90%। 100 लोग अगर वेंटिलेटर में जाते हैं तो 90 लोग तो वापस आते ही नहीं, कभी उनकी डेथ हो जाती है। और 10 लोग जो वापस आते हैं उनमें से भी आधे लोग घर जाने के बाद कुछ दिन बाद डेथ होती है। और रहा जो 5 लोग, वो जो 5 लोग उनकी ज़िंदगी हेल होती है, बिकॉज दे बिकम पैरालाइज्ड। वो अपनी छोटी से छोटी ज़रूरत के लिए लोगों पे निर्भर होते हैं। ये तो हाल है मैकेनिकल वेंटिलेटर का। जबकि सच्चाई ये है कि एक और तरीका है वेंटिलेशन का जिसका नाम है प्रोन वेंटिलेशन, जो 1970s में यूज़ किया जाता था। लेकिन जब ये मैकेनिकल वेंटिलेटर आया तो प्रोन वेंटिलेशन को दबा दिया गया, छुपा दिया गया। ये एक ऐसा तरीका है, एक ऐसा मेथड है जो गरीब से गरीब इंसान अपने घर के सामान में घर में ही बना सकता है और लोगों को वेंटिलेटर का पूरा सपोर्ट दे सकता है।